हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड नमस्ते। दिस इज़ योर बॉय सोनू लखवानी। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाँ तो भाई टाइटल तो आपने पढ़ लिया होगा, ट्रेन जर्नी फ्रॉम हैदराबाद टू रावलपिंडी, देन रावलपिंडी टू हसन अब्दाल गुरुद्वारा पंजा साहिब। तो भाई मैंने व्हाट्सएप स्टेटस एंड इंस्टा स्टोरी काफ़ी लगाई थी। जो मेरे पास ऐड था उनको तो मतलब पता चल गया होगा मैं कहाँ गया। अगर आप मतलब मेरे यूट्यूब से मतलब कांटेक्ट हो तो आपको आज ही पता चल जाएगा कि कहाँ गए थे वे, हमारा सफ़र कहाँ से शुरू है और कहाँ से एंड है। और हाँ मैं आपको हिस्ट्री भी बताऊंगा गुरुद्वारा पंजा साहिब की, मगर वो लास्ट में, इसलिए आपको ये व्लॉग पूरा देखना पड़ेगा अगर आपको हिस्ट्री सुननी है तो हिस्ट्री में बताऊंगा गुरुद्वारा पंजा साहिब की क्या है, वो जो पत्थर था मतलब किसने फेंका और कहाँ कैसे, वो मैं फुल आपको डिटेल में, ज़्यादातर आपको पता ही होगी क्योंकि ये बहुत फेमस है गुरुद्वारा है इन पाकिस्तान और ये हिस्ट्री भी गुरु नानक की। तो अगर फिर भी मैं आपको शॉर्ट करके बताऊँ मतलब मेन स्टोरी है, मेन क्या है, फोकस क्या है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं व्लॉग की तरह। तो हमारी कहानी स्टार्ट होती है यहाँ से। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. अब हम ट्रेन में बैठ चुके हैं, अब हम जा रहे हैं ट्रेन में बैठ चुके हैं, अब हम जा ए बाबा एक और झकास चीज दिखाओ क्या? कैसी लगी आगे स्वाद? No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my भाई रात के 2 बजे अभी हम पहुंच चुके हैं रोरी जंक्शन। ये हमारा सोया नहीं हुआ एडमिन साहब अजय पिदवानी, ये सोया नहीं हुआ, ये यहाँ पे सोया होता इसने उठा दिया। अच्छे हाँ तो भाई अभी रोरी जंक्शन पे पहुंच चुके हैं। हाँ भाई लोग 40 रुपया पानी की बोतल 40 रुपया, 80 रुपया। shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो भाईजान अभी हम खड़े हैं लाहौर स्टेशन पे, तो आपको दिखाएंगे बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है ये स्टेशन। भाई अभी हम पिंडी पहुंच गए हैं, बाकी 5 मिनट का रास्ता है, पैकिंग कर लिए। पिंडी वही रीच एट पिंडी। नाव जो हमारा आती है 17 वो हसन अब्दाल पंजा साहिब होगा। फाइनली 24 घंटे का सफ़र, तो फाइनली हम पिंडी पे पहुंच चुके हैं। ये देखो हमारे सामान। तो अगला हमारा जो है वो है पंजा साहिब, गुरुद्वारा पंजा साहिब हसन अब्दाल। हाँ तो भाई ऊबर खोलो जल्दी। हाँ तो भाई अभी हम पंजा साहिब पहुंच चुके हैं, अभी हमारी एंट्री हुई है और हमारा रूम है ऊपर। अभी रूम में सारे बैग वगैरह रख के रिलैक्स हुए हैं। अभी लंगर प्रसाद किया है तो आपको दर्शन तो कल करवाएंगे। गेट बंद हो गया है गुरुद्वारे का। गुरुद्वारा पंजा साहिब तो
आइए हम आपको पंजा साहिब का दर्शन फिर भी करवा देते हैं। कल खुलेगा गुरुद्वारा गेट, गुरुद्वारे का गेट, तो आपको अंदर से दिखाएंगे। करके वापस आ रहे थे तो मर्दाने को बहुत बड़ी प्यास लगी। मर्दाने ने कहा, गुरु नानक मुझे प्यास लगी है, मुझे पानी पिला दो। तो गुरु नानक ने कहा, जाओ वहाँ पहाड़ी पे बहुत बड़ा आदमी रहता है जिसके पास बहुत पानी है, वो आपको प्यास बुझाएगा। तो वो बहुत बड़ी गर्मी में चर के ऊपर तक पहुँच गया। तो उसने कहा, मैं पानी नहीं दूँगा। तो वापस वो मर्दाना नीचे आया, गुरु नानक से बोला वो पानी नहीं दे। तो गुरु नानक ने मर्दाने से फिर से कहा, जाओ उसको बोलो पानी पिलाना एक सवाब है, और ये सारे पानी आग वगैरह सारी शक्तियाँ ये अल्लाह की दी हुई नेमतें हैं। तो बाबा वली कंधारी ने फिर से कहा, नहीं, मैंने कहा ना, जाओ, मेरे पास पानी नहीं है आपके लिए, जाओ, अगर इतना शक्तिवान है ना तुम्हारा गुरु, उसको बोलो जाओ मुझे पानी पिलाए। तो फिर से इतनी गर्मी में बाबा मर्दाना नीचे उतर आया और गुरु नानक से बोला वो पानी नहीं पिला रहा। तो गुरु नानक ने कहा, आओ सारे मिलके गुरु से पुकारते हैं। तो मर्दाने को बोला, जाओ एक पत्थर लो और ज़मीन में ठोको। तो जैसे ही मर्दाने ने एक ज़मीन में पत्थर फेंका तो यूँ चश्मा निकल के आ गया पानी का। तो जैसे ही वली कंधारी ने देखा अपनी कुएं की तरफ, तो उसका कुआं ख़त्म हो रहा है आस्ते आस्ते, और नीचे बहुत बड़ा पानी का ढेर आ रहा है। तो यूं देखकर ये वली कंधारी बहुत गुस्से में आ गए। तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा पत्थर रखा था, तो वली कंधारी ने गुस्से में आके उसको नीचे के लिए फेंक दी। तो जैसे ही वो बड़ा पत्थर नीचे की तरफ आया तो गुरु नानक ने अपना पंजा उसको दिखाया, और पंजा जो है उस पत्थर में छप गया, और वो आज भी मौजूद है, हमने आपको व्लॉग में दिखाया है। तो ये सब देखकर वली कंधारी नीचे आके बाबा गुरु नानक के चरणों में आ गिरे। तो ये थी गुरुद्वारा पंजा साहिब की शॉर्ट हिस्ट्री। अगर आपको और भी डिटेल में हिस्ट्री जानना है तो मुझे कमेंट करें, मैं आपको फुल हिस्ट्री की लिंक भेज दूँगा। तो हिस्ट्री सुनाते हुए कोई भी वर्ड ऊंच नीच कुछ भी गलती हो तो उसके लिए मैं माज़रत खाऊँ। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। अभी हम जा रहे हैं अपने रूम में, हमारे साथ है हंस भाई। तो बिल्कुल थके हुए हैं, ट्रेन ने बहुत थका दिया है। तो वाहिगुरु ने चाहा तो आपको कल दर्शन करवाएंगे। वाहिगुरु जी का खालसा, से वाहिगुरु जी की फतेह। ये ऊपर से व्यू गुरुद्वारा पंजा साहिब का। तो हमारा रूम इधर है, आपको दिखाते हैं हमारे रूम में क्या सीन है। ये देखो, आते के साथ मोबाइल, ये टिक टिक, ये सामान देखो ऐसे ही इन्होंने फेंक दिया है। हंस भाई हमारे हंस भाई की जान खराब हो गई है। और ये हमारा न्यू एप्पल, इसको सिर्फ 2 दिन में। हाँ भाई, पलंग वलंग लगाओ, सो जाओ। किसका वेट कर रहे हो भाई? किससे बात कर रहे हो? सच्ची बताओ, सच्ची बताओ, किससे बात कर रहे हो? टू बी वाइफ।
फ्यूचर वाइफ देन ये फैन देखो। हाँ वैसे भी सर्दी है, सही है इतना फैन। तो उम्मीद है कि आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। और हाँ मैंने सोचा तो भाई मतलब एक ही व्लॉग था गुरुद्वारा पंजा साहिब का, मैंने यही माइंड बनाया था मैं एक ही व्लॉग बनाऊंगा। बट मतलब ट्रेन जो हमारी जर्नी थी वो बहुत लॉन्ग हो गई, मतलब मस्ती मजाक बहुत मतलब फुल एंजॉय किया, वो भी फिरोसिस के साथ। तो मतलब कोई नहीं, व्लॉग खैर है बन गया। तो दूसरा व्लॉग वो उसका मैं आपको अभी बता देता हूँ, वो भी गुरुद्वारा पंजा साहिब का है। उसका टाइटल है वली कंधारी। वली कंधारी मतलब हम ट्रैकिंग करके गए थे, मतलब 1.5 से 2 घंटे लगे। वो भी पहाड़ों से, कुछ पहाड़ां थी कुछ सीढ़ियाँ थी, वो आप अगले व्लॉग में देख लेना, ठीक है ना। और हमने मतलब जो गुरुद्वारा साहिब का सरवर जैसे मतलब पानी है उसमें हम मतलब बहुत ही ठंडा होता है यार, उसमें हम नहाने गए तो वो आपको नहीं देखा, वो भी आपको इस अगले वाले व्लॉग में मिल जाएगा जो वली कंधारी का टाइटल होगा। तो अगर आपको हमारा ये व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और जो ये बेल आइकन उसको टंटना करना मत भूलिएगा। तो अभी मुझे दीजिए इजाज़त, क्योंकि अभी बहुत सारे व्लॉग आ रहे हैं, मतलब बहुत काम अभी रहा हुआ है। क्योंकि मैं मतलब मैं आपको नहीं बताऊंगा, अगर आप मेरे स्टोरी व्हाट्सएप तो आपको पता चल गया होगा। अगर आप YouTube की तरफ से मैं नहीं बता सकता, वो सरप्राइज है आपके लिए। तो मतलब व्लॉग्स मैंने बहुत फुल एंड फाइनल अपनी एंजॉयमेंट प्रोसेस के साथ बहुत एंटरटेनमेंट वाले बनाए, मतलब वो एडिटिंग के लिए काम में रहे हुए हैं। तो अभी दीजिए मुझे इजाज़त, मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ यार। तो अभी दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं कुछ न्यू ट्विस्ट में अगले एंटरटेनमेंट व्लॉग में। तो खुदा हाफिज, वाहिगुरु राखा, टेक केयर।